إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشیں پیاری مائیں اور بہنیں آج کے اس خطبہ جمعہ میں میں جو موضوع لے کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں وہ موضوع ہے دعا دعا کسے کہتے ہیں دعا کی حقیقت کیا ہے دعا کا پاور کیا ہے دعا کی روح کیا ہے دعا کے آداب اور شروط کیا ہیں یہ تمام سب باتیں انشاءاللہ آج کے خطبہ جمعہ کے حوالے سے آپ کے سامنے پیش کی جائے گی تو سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ دعا کہتے کس کو ہیں لغت میں دعا کہتے ہیں کہ کسی چیز کو اپنی طرف متوجہ کرنا مائل کرنا چاہے وہ آواز کے ذریعہ ہو یا کلام کے ذریعے سے ہو اور یہ آواز اور یہ کلام یہ آپ کی طرف سے ہو اس کو لغت میں ڈکشنری میں دعا کہتے ہیں شریعت میں دعا کہتے ہیں استدعاء العبد ربه عز وجل العناية واستمداده منه المعونة کہ بندہ اپنے رب سے یہ درخواست کرے یہ گزارش کرے کہ میرے رب تو میری طرف متوجہ ہو جا میں تجھ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں میرے پروردگار تو میری طرف مائل ہو جا میں تجھ سے کچھ بولنا چاہتا ہوں اے الہی تو میری طرف متوجہ ہو جا میں تجھے اپنا دکھڑا سنانا چاہتا ہوں وَاِسْتِمْدَادُهُ مِنْهُ الْمَعُونَ بندہ اپنے رب سے مدد طلب کرے میرے رب میں کسی مشکل میں ہوں تو میری مشکل کو دور کر دے میرے رب میں کسی مصیبت میں کسی بیماری میں کسی پریشانی میں مبتلا ہوں تو میری طرف متوجہ ہو جا میری اس پریشانی کو دور کر دے میری فریاد کو سن لے تو
इसको शरीयत में दुआ कहते हैं। इसका पावर जानते हैं, इस दुआ का पावर क्या है? हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यरुद्दुल क़ज़ा इल्ला दुआ वला यज़ीदु फिल उम्र इल्ला बिर। कि लोगों, तकदीरें बदलवाना चाहते हो, अपनी मुसीबतें परेशानियां हवादिसे जमाने को चेंज कराना चाहते हो, जो अल्लाह ने तुम्हारी किस्मत में तुम्हारे मुकद्दर में लिख दिया है, तो सुनो, दुनिया की कोई चीज तुम्हारी तकदीर को बदल नहीं सकती है, कोई चीज तुम्हारी किस्मत के लिखे को टाल नहीं सकती है, सिवाय एक चीज के। अंबिया हो, औलिया हो, बड़ी से बड़ी शख्सियत हो, कोई भी चीज अल्लाह के फैसले को चेंज नहीं कर सकती है। इल्ला दुआ, सिर्फ दुआ ही एक जरिया है अपनी तकदीर को बदलवाने का, अपनी मुसीबतों परेशानी के लिखे को टलवाने का और उसको खत्म करने का। सिर्फ दुआ ही एक जरिया है। ला यरुद्दुल क़ज़ा इल्ला दुआ। आप चाहते हो कि जो मुसीबतें आने वाली हैं, जो बीमारियां आने वाली हैं, जो परेशानियां आने वाली हैं, अल्लाह टाल दे, अल्लाह मिटा दे, उसकी जगह पर खुशियां ले आए, उसकी जगह पर खुशहाली और खुशादगी ले आए, तो दुआ करो। और सुनो, वला यजीदु फिल उम्र इल्ला बिर। नेकियों में इजाफा करते रहो, इसका फायदा यह होगा कि तुम्हारी उम्र में इजाफा हो जाएगा। उम्र बढ़वाना चाहते हो, उम्र में इजाफा चाहते हो, तो नेकी करो और खास तौर से सिला रहमी करो। और सिला रहमी क्या है? रिश्तों को जोड़िए, आप तोड़ने वाले मत बनिए। आज तो बात पर रिश्ते खत्म हो रहे हैं। दावत फलाने नहीं दी, रिश्ता खत्म। मंगनी में नहीं गया, रिश्ता खत्म। बात मिजाज के खिलाफ हो गई, रिश्ता खत्म। ये ईमान है मुसलमानों का। सिला रहमी कीजिए, इससे फायदा क्या होगा कि अल्लाह तबारक व तआला आपकी उम्र 70 साल 80 कर देगा, 90 कर देगा। उम्र में ज्यादती हो जाएगी आपके नेकियों के जरिए से, खास तौर से सिला रहमी के जरिए से। तो अगर उम्र में इजाफा चाहिए तो नेकियां कीजिए, तकदीर बदलवानी है तो दुआ कीजिए। ये दुआ का पावर है। और दुआ का एक पावर और बड़ा शानदार है, दुआ इम्पॉसिबल चीज को पॉसिबल बना देती है, नामुमकिन चीज को मुमकिन बना देती है। कोई चीज, कोई काम, कोई कारोबार नहीं चल रहा है, इम्पॉसिबल है, होना मुमकिन नहीं है, दुआ कीजिए। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम बूढ़े हो चुके हैं, उनकी बीवी बूढ़ी हो चुकी है, जवानी का मौसम गुजर चुका है और साथ ही साथ उनकी बीवी को मर्ज़े उक्र लाहिक है, वो मरात आखिर बाज है, बच्चा पैदा होने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। जवानी का मौसम गुजर चुका है, बाल सफेद हो चुके हैं, हड्डियों में गूदा नहीं, हड्डियां कमजोर हो गई हैं और साथ ही साथ बीवी बाज है, बच्चा कैसे पैदा हो सकता है? हजरत मरियम जिनकी वो किफालत करते थे, हजरत ज़करिया, देखा कि बगैर मौसम के फल आ रहे हैं उनके पास, फल खा रही है हजरत मरियम। कहा, मेरी बच्ची, ये फल कहां से आ रही है, ये फल किसने भेजा है? कहा, मिन इंदिल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से फल आ रहे हैं। अच्छा, अल्लाह की तरफ से बगैर मौसम के फल। हजरत ज़करिया फौरन समझ गए कि वो जात जो बगैर मौसम के फल दे सकती है, अगरचे मेरी जवानी का मौसम गुजर चुका है, अगरचे मैं बूढ़ा हो चुका हूं, अगरचे मेरी बीवी बूढ़ी हो चुकी है, अगरचे मेरी बीवी बाज है, लेकिन जो जात बगैर मौसम के फल दे सकती है, मुझे बच्चा क्यों नहीं दे सकती? हुनालिका दुआ ज़करिया रब्बा, वहीं पर हजरत ज़करिया ने दुआ की अल्लाह तबारक व तआला से। ये दुआ का पावर है। इसका मतलब, जब भी अल्लाह तबारक व तआला के कुदरत के मज़ाहिर देखो, कोई अजीबो गरीब चीज देखो, फौरन दुआ करो, वो दुआ की कबूलियत की जगह होती है। एक अजीबो गरीब चीज देखी, बगैर मौसम के फल देख लिया उन्होंने,
और फौरन दुआ की, रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबतन इन्नका समीउद दुआ, मेरे रब मुझे बच्चा चाहिए, एक नेक साले औलाद चाहिए, इन्नका समीउद दुआ, तू तो दुआओं का सुनने वाला है, तू नहीं देगा तो कौन देगा, कौन दे सकता है तेरे अलावा, इन्नका समीउद दुआ। दुआ कर दिया, فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب, इधर दुआ की और नमाज पढ़ रहे हैं। देखो पहले दुआ है फिर नमाज है, अलमिया है पहले नमाज पढ़ते हैं फिर दुआ करते हैं। हजरत ज़करिया दुआ कर रहे हैं, वो قائم يصلي في المحراب, और दुआ करने के बाद वो मेहराब में मस्जिद में नमाज पढ़ रहे हैं। فنادته الملائكة, फरिश्ते ने आवाज दी, ज़करिया तुमने बच्चा मांगा था, दुआ की थी अल्लाह से, अल्लाह ने तुम्हारी दुआ कबूल कर ली है। अल्लाह युबश्शिरुका बियहया, अल्लाह ने तुम्हें बशारत दी है, तुमने दुआ की थी अल्लाह से, अल्लाह ने तुम्हें बेटे की बशारत दी है और नाम भी बता दिया है कि उस बेटे का नाम यहया रख लेना। अल्लाह युबश्शिरुका बियहया, बच्चे की बशारत भी दे दी, नाम भी अल्लाह ने बता दिया दुआ के जरिए से। देखो एक इम्पॉसिबल चीज, एक नामुमकिन चीज, बूढ़े हो चुके हैं, बीवी बाज है, मगर दुआ की ताकत देख रहे हैं, दुआ का पावर देख रहे हैं, नामुमकिन इम्पॉसिबल चीज को पॉसिबल बना देती है दुआ। और एक अरबी मुफस्सिर बोलता है, या मन ज़ाक़ा अलैहि रिज़्क़ तू नकल मेहराब, अरे वो शख्स जिसका रिस्क तंग हो गया हो, जिसको खाने पीने में तकलीफ हो, तंगी का सामना करना पड़ रहा हो, उसे चाहिए कि वो मस्जिद पकड़ ले, दूनकल मेहराब मस्जिद पकड़ ले, क्योंकि मस्जिद ये दुआओं की कबूलियत की जगह होती है। हजरत ज़करिया ने मस्जिद पकड़ ली थी और मस्जिद में दुआ कर रहे थे और अल्लाह ने उनकी दुआ को कबूल किया, और जब बशारत मिल गई तो हैरत में पड़ गए, अरे ये कैसे हो सकता है, قال رب أن يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر, अरे ये कैसे हो सकता है, मैं तो बूढ़ा हूं, हड्डियों में गूदा नहीं है, बीवी बाज है, ये बच्चा कैसे हो सकता है। देख रहे हैं एक नामुमकिन चीज को मुमकिन बनते हुए देख रहे हैं तो हैरत में पड़ रहे हैं, ये है नामुमकिन चीज को मुमकिन बना देती है दुआ। क्या हो गया तुम दुआ क्यों नहीं करते मुसलमानों, और जो दुआ करते हैं उल्टी सीधी, कुछ पता नहीं दुआ कैसे करनी है, कब करनी है, किस अंदाज से करनी है, कुछ पता नहीं, टूटी फूटी दुआएं हो रही, दुआ के शुरूत का पता नहीं, दुआ के आदाब का पता नहीं। तो पहली चीज तकदीर को बदल देती है, इंपॉसिबल को पॉसिबल बना देती है, और तीसरा पावर देख लीजिए, बास बास बीमारियां ऐसी होती हैं जो लाइलाज होती है, मेडिकल साइंस इतने तरक्की पर है मगर इसके बावजूद बास बीमारियां ऐसी हैं कि मेडिकल साइंस के पास भी उसका इलाज नहीं। अल्लाह ने फरमाया, मेरे बंदो मेरे उस बंदे को याद करो, अय्यूब इतना दर पहू, हजरत अय्यूब उनको एक बीमारी लग गई थी और एक अरसे दराज तक उस बीमारी में मुब्तला थे, दो चार दस दिन नहीं, एक अरसे दराज तक उस बीमारी में मुब्तला थे, उनकी बीवियों ने उनको छोड़ छाड़ दिया, ये हालत हो गई थी, एक बीवी उनके साथ थी, सब्र और शुक्र का पैकर बनी रही, और बीमारी ऐसी कि कोई दवा कारगर नहीं हो रही, डॉक्टरों की डॉक्टरी जवाब दे चुकी है, हकीमों की हिकमतें फलाप हो चुकी हैं, और बीमारी ऐसी है न उठ पा रहे हैं, न बैठ पा रहे हैं, न चल पा रहे हैं, न सो पा रहे हैं, बीमारी इतनी खतरनाक है। जब परेशान हो गए तो दुआ की, وَإِذْنَا دَارَبَّهُ وَنِّي مَسَّنِي الضُّرْ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ, मेरे रब मैं एक तकलीफ में हूं, एक बीमारी मुझे लग गई है, ये दुआ अपनी हालत बयान किया, मेरे रब मैं इस मुश्किल में हूं, मैं तकलीफ में हूं, मुझे बीमारी लग गई है। ये वो दरबार है कि अगर मुसलमान हो ईमान के साथ,
इखलास के साथ, यकीन के साथ अगर दुआ की जाए तो कभी दुआ रद्द नहीं होती है, रायगा नहीं जाती है। ये वो दरबार है, दुआ करने का अदब मालूम नहीं है। देखो दुआ कर रहे हैं, ये नहीं कह रहे हैं कि अल्लाह मैं बीमार हो गया हूं, उसको ठीक कर दे, शिफाए कामिला हुआ आज लाता फरमा। नहीं, ऐ अल्लाह रब्बी अन्नी मस्सनी अद्दुर, मैं तकलीफ में मुब्तला, एक बीमारी मुझको लग गई है। वह अंत अरहमुर रहीमीन, फिर बोलता है, हम लोग क्या बोलते हैं जब दुआ करते हैं, अल्लाह ये परेशानी है जरा दूर कर दे, ये बीमारी है जरा शिफा दे दे, ये करते। इन्होंने ये नहीं कहा कि मुझे शिफा चाहिए, नहीं, शिफा नहीं मांगी इन्होंने, सिर्फ अपनी हालत बयान की। मुफस्सिर बोलता है कि दुआ का इतना शानदार अदब, इससे बेहतरीन अदब का तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता है। अल्लाह तबारक व तआला की जो सबसे अजीम सिफत है रहीम, रहीम नाला करके वो अरहमुर राहिमीन कह रहे हैं कि अल्लाह तू रहीम नहीं, तू तमाम रहम करने वालों में सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। अल्लाह मेरी हालत के ऊपर रहम फरमा। दुआ करो तो अपनी हालत अल्लाह से बयान करो कि अल्लाह मेरी हालत ये है, तू तो अरहमुर राहिमीन है, मेरी हालत पर जरा रहम फरमा। तू कैसे बर्दाश्त कर रहा है, तेरा बंदा एक तड़प रहा है, परेशान है, बीमारियों में घिरा हुआ है, मुसीबतों में घिरा हुआ है, तू तो अरहमुर राहिमीन है। मुफस्सिर बोलते हैं अंता अहलुन अन तरहम व अय्यूब अहलुन अन युरहम, कि अल्लाह तू इस लायक है कि तू रहम करे और अय्यूब इस लायक है कि इसके ऊपर रहम किया जाए। अय अल्लाह मैं काबिल रहम हूं, मेरे ऊपर रहम फरमा। आज हम दुआ करते हैं तो अपनी हालत बयान करते हैं अल्लाह से, नहीं बयान करते, हालतों को बयान कीजिए और सुनो सिर्फ आमीन बोलते। आदमी सिर्फ अपनी ही हालत तो अल्लाह के सामने बयान कर सकता है, हम आपकी हालत बयान नहीं कर सकते, कोई इमाम आपकी हालत बयान नहीं कर सकता। आदमी को खुद अपनी हालत बयान करनी चाहिए, जितने अच्छे अंदाज से आदमी अपनी बात अल्लाह से कह देगा, दूसरा आदमी दूसरे की वकालत कर सकता है। जब उसका दरबार हर किसी के लिए खुला हुआ है तो हर आदमी को अपनी हालत, अपनी परेशानी, अपनी बीमारी, अपनी मुसीबत अल्लाह से के सामने रखनी चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि मेरे उस बंदे ने मुझसे दुआ की, अपनी हालत बयान की, फस्तजबना लहु, हमने उनकी दुआ को कबूल कर लिया, उनकी बीमारी को दूर कर दिया। वह कशफना मा बिही मिन दुर, जो भी तकलीफ उनकी थी हमने उनको उनसे तकलीफ को दूर कर दिया। देख रहे हैं, एक बीमारी जो इलाज बन चुकी थी, और फिर अल्लाह ने सिर्फ बीमारी ही दूर नहीं की, उस बीमारी के नतीजे में नेमतों की बारिश उनके ऊपर कर दी, सोने के चिट्ठी की शक्ल में अल्लाह ने बारिश बरसाई उनके ऊपर। वो समेट रहे हैं, अरे टिड्डियों की शक्ल में, सोने की शक्ल में टिड्डियां नाजिल हो रही हैं, उनको समेट रहे हैं। अल्लाह फरमा रहा है मेरे बंदे क्या तुमने मैंने तुमको मैंने बेनियाज नहीं कर दिया। अय्यूब कह रहे हैं अल्लाह मैं तेरी रहमत से बेनियाज कैसे हो सकता हूं, मैं तो बंदा हूं तेरा, मैं तेरी रहमत से बेनियाज कैसे हो सकता हूं, तू बेनियाज है, मैं बेनियाज नहीं हूं। समेट रहे हैं चारों तरफ से, वो तमाम बीवियां जो चली छोड़ छाड़ करके चली गई थी, बाद में अफसोस कर रही, अरे ये शौहर अगर तकलीफ में रहे, मुसीबत में रहे, तो बीवियों को उनका पूरा साथ देना चाहिए। देख रहे हैं, एक सारी बीवियां छोड़ करके चली गई, सिर्फ एक बीवी उनका साथ सब्र और शुक्र का पैगर बनी रही। तो दुआ ये ला इलाज बीमारियों की दवा है, दुआ के अंदर। और मुसलमानों, बड़ी से बड़ी मुश्किल आ जाए, बड़ी से बड़ी मुसीबत में आप फंस जाए, आप तसव्वुर करो बड़ी से बड़ी मुश्किल क्या हो सकती है, आप तसव्वुर करो। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम से बड़ी कोई मुसीबत हो सकती है, कौम से नाराज होकर के निकल गए और मछली के पेट में जाकर के पहुंच गए। वज़न्नून इज़ ज़हबा मुग़ादिबन, अल्लाह की दावत दे रहे थे, कौम को अल्लाह की तरफ बुला रहे थे, दावत और इस्लाह का काम कर रहे थे, और कौम इतनी बदमाश कि मानने के लिए तैयार नहीं है, अल्लाह के नबी की बात को नहीं मान रही है, नाराज हो गए।
गुस्सा होकर के निकल गया था उनसे। अल्लाह ने कहा तुमने मेरी हुक्म के बगैर, मेरी इजाजत के बगैर कौम को छोड़ा है, मछली के पेट के अंदर पहुंचा दिया। एक हुक्म की मुखालिफत की वजह से अल्लाह ने मछली के पेट में पहुंचा दिया। आज हम दिन भर कितनी नाफरमानियां करते हैं अल्लाह उसके रसूल की। अजाब नहीं आएगा, मुसीबतें नहीं आएंगी, बीमारियां परेशानियां नहीं आएंगी, एक हुक्म की मुखालिफत। किसी भी नबी को इजाजत नहीं है कि वह अल्लाह के हुक्म के बगैर अपने कौम को छोड़ दे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जब अल्लाह का हुक्म आया तब आपने हिजरत की मक्का से मदीना, बगैर इजाजत के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हिजरत नहीं कर सके। आपसे पहले सहाबा इकराम दीगर जा चुके थे। एक हुक्म की मुखालिफत की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने मछली के पेट के अंदर पहुंचा दिया। और मछली का पेट इतना गर्म होता है कि अगर लोहा भी रख दिया जाए लोहा पिघल जाए। तीन दिन तारीकियां हैं, रात की तारीकी है, समंदर की तारीकी है, मछली के पेट की तारीकी है। बताइए इससे बुरी जगह में कोई पहुंच सकता है? ऑक्सीजन अल्लाह कैसे दे रहा है वहां? वो कौन सी जात है जो मछली के पेट के अंदर ऑक्सीजन पहुंचा रही है? तसव्वुर करो, फंस गए हैं, अब अपनी गलती पर शर्मिंदगी हो रही, निदामत हो रही है, मछली के पेट से दुआ कर रहे हैं, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिन अज़्ज़ालिमीन। इलाही, अय अल्लाह, तेरे सिवा कोई माबूदे पर हक नहीं है, तू ही हकीकी माबूद है, मैं ही जालिम था, मैं ही गुनहगार और खताकार हूं। दुआ करो अपने गुनाहों और अपनी गलतियों का इजहार करो, अपनी गलतियों और गुनाहों पर निदामत और शर्मिंदगी का मुजाहरा करो, तब दुआ कबूल हो। एक तो हालत बयान करो, दूसरे अपनी गलतियों का एतराफ करो, जिस तरह हजरत यूनुस अपनी गलती का एतराफ कर रहे हैं। अल्लाह मैंने तेरे हुक्म की नाफरमानी की है, तेरी इजाजत के बगैर मैंने कौम को छोड़ दिया है। अल्लाह तू ही माबूदे पर हक है, मैं ही जालिम हूं, मैं ही खताकार हूं, मैं ही गुनहगार हूं। अपनी गलतियों का एतराफ कीजिए दुआ में। अल्लाह ने फरमाया फस्तजबना लहू, हमने यूनुस की भी दुआ को कबूल फरमाया। वनजैनाहु मिनल गम, और उनको जो गम लाहित था, मछली के पेट के अंदर पहुंच चुके थे, हमने उनको उनके गम से निकाल करके बाहर कर दिया। ये अल्लाह की जात है। और सुनो मुसलमानों, मेरे बंदो, अल्लाह ये फरमा रहा है कि मेरे बंदो, ये खाली यूनुस के लिए नहीं है। वकदालिका नुंजिल मोमिनीन, कयामत तक तमाम मोमिनों के लिए ये निजात है। ईमान वाले बनकर के दिखाओ, मोमिन बनकर के दिखाओ, निजात कैसे देते हैं वो तुम देखना। लेकिन पहले ईमान वाले बनो, पहले मोमिन बनकर के दिखाओ, फिर देखो हम कैसे तुमको निजात देते हैं। लेकिन आज ईमान कहां है? कहां है ईमान? चार ठू नमाज पढ़ लिया, महीने भर के रोजे रख लिए, ईद और बकरीद बना लिया, बस हो गया मुसलमान, हो गया ईमान। इसके अलावा कुछ है? ईमान नहीं है, कुछ दीन और शरीयत नहीं है, चार चीजें बस ईमान के नाम पे रह गई। अल्लाह ने फरमाया ईमान वाले बन जाओ, तुम्हें हम हर मुसीबतों से, हर गम से, हर परेशानियों से, हर बीमारियों से हम तुमको निजात देने वाले हैं। हकीकी मानों में, सचमुच में ईमान वाले बन करके दिखाओ और अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह से मांगो। ये महीना मांगने का है, रमजानुल मुबारक, ये पूरा का पूरा महीना दुआ करने का महीना है, अल्लाह से मांगने का महीना है। आदमी किसी बंदे से कुछ मांगता है, दो मर्तबा मांगता है, चार मर्तबा मांगता है, आदमी दे देता है, उसके बाद मांगे तो नाराज हो जाता है आदमी, गुस्सा करता है, डांट देता है। लेकिन अल्लाह की जात वो जात है, कहता है कि अगर तू मुझसे नहीं मांगेगा तो मैं तुझसे नाराज हो जाऊंगा। मन लम यसअलिल्लाह यक्तब अलैह, मुझसे नहीं मांगोगे, मुझसे दुआ नहीं करोगे, मैं तुमसे नाराज हो जाऊंगा। लिहाजा यह महीना मांगने का है, अल्लाह से रहमत मांगो, अल्लाह से मगफरत मांगो, अल्लाह से गुनाहों की बख्शिश मांगो, अल्लाह से अपनी जो बीमारियों से शिफा मांगो, अल्लाह से हर तरह की खैर और भलाई, दुनिया और आखिरत की जो भी भलाई है, अल्लाह तबारक व तआला से हर तरह की खैर और भलाई मांगो। मांगने का महीना। और सूरह बकरा उठा करके देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने रमजान मुबारक
के ताल्लुक से कुछ अहकाम और कुछ मसाइल बयान कर रहा है। उन्वान कायम किया है रमजान के अहकाम और मसाइल, शुरू में रमजान की बातें चल रही है, आखिर में रमजान की बातें चल रही, बीच में यह आयत करीमा ला करके अल्लाह तबारक तआला ने सेट कर दिया, नाजिल कर दिया है, वइदा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब, मेरे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बंदे जब आपसे मेरे बारे में पूछे, वइदा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब, मेरे बंदे जब आपसे मेरे बारे में पूछे तो बोल दो आप उनको सुना दो, फइन्नी करीब, मैं करीब हूं। बस किससे करीब हूं नहीं बताया, हजब कर दिया, यह बताने के लिए कि मेरे बंदे मैं तुझसे भी करीब हूं और जो तू दुआ कर रहा है ना उस दुआ से भी करीब हूं। मांगो क्या मानता है तू, मांग कर देखो, मिन हबलिल वरीद शहरक से भी ज्यादा करीब हूं, और रमजान अल मुबारक में तो और ज्यादा करीब हो जाता हूं मैं तुझसे, मांग क्या मांगता है। लेकिन मुसलमान मांगते नहीं, जाने किस किस से मांगते, कोई ज़कात मांगता है, कोई खैरात मांगता है, कोई कुछ मांगता है, कोई कुछ मांगता है, दुआ कोई नहीं मांगता है। दुआ मांगो अल्लाह तबारक तआला से, दुआ मांगो, आफियत मांगो, रहमत मांगो अल्लाह से, उसका फजल मांगो, ये नहीं मांगते, दूसरों के ऊपर निर्भर होते, फला मांगेंगे तो आमीन कह देंगे, नहीं मांगेंगे तो कोई बात, अल्लाह से खुद मांगो, ये दुआ की का पावर है, दुआ की ताकत है, दुआ की हकीकत है। सवाल यह है कि दुआ की हकीकत क्या है। हजरत नुमा इब्ने बशीर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अद्दुआ हुवल इबादा, दुआ ही इबादत है, दुआ तमाम इबादतों की रूह है, नमाज के अंदर जो दुआएं हैं वही रूह है नमाज की, रोजे के अंदर अगर दुआ नहीं मांगी गई तो रोजे की रूह खत्म हो जाएगी, हज के अंदर सारी की सारी चीजें दुआ ही हैं, दुआ तमाम इबादतों की रूह है, आयन इबादत है दुआ, लिहाजा दुआएं दुआओं का एहतमाम करो। सवाल यह है कि तमाम इबादतों की रूह दुआ है तो फिर दुआ की रूह क्या है, दुआ की रूह क्या है, दुआ की रूह है तजर्रो, गिड़गिड़ाना, रोना, फकीर बन जाना, यह है दुआ की रूह। जब अल्लाह से दुआ करो तो फकीर बन जाओ अल्लाह के सामने, रो, गिड़गिड़ाओ, तजर्रो करो अल्लाह तबारक तआला के सामने। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने किप्ती को मार दिया, लोगों ने कहा मूसा फिरौन का लाओ लश्कर आपके पीछे पड़ा हुआ है, आपके ढूंढने और तलाशने की फिराक में है, निकल जाओ यहां से मिस्र से। हजरत मूसा ने खबर जैसे ही सुनी कि फिरौन का लश्कर मेरे पीछे है, फौरन मिस्र से निकल गए और मदियन की तरफ चल दिए। 7-8 दिन का सफर, भूखे प्यासे खस्ता हाल, कपड़े गंदे, बदन परागंदा, मदियन पहुंचे तो वहां पर देखा कि मदियन के चरवाहे अपने जानवरों को एक कुएं से पानी पिला रहे हैं, और एक तरफ एक किनारे दो लड़कियां हैं अपने जानवरों को लेकर के खड़ी हैं, अपनी बारी का इंतजार कर रही हैं। हजरत मूसा गए और उन लड़कियों से उनके जानवर को लिया और ले जाकर के पानी पिला दिया, एक नेकी का काम किया, पानी पिला करके उनको दे दिया, और आकर के सुम्म तवल्ला इला तुल, एक दरख्त के साये के नीचे आकर के बैठ गए। मुसलमानों, एक तो अल्लाह से अपनी हालत बयान करो और दूसरे फकीर बन जाओ। मूसा अलैहिस्सलाम ने एक नेकी का काम किया और नेकी करने के बाद आकर के दरख्त के नीचे बैठ गए। दुआ करने से पहले कोई नेकी कर लो, किसी की कुछ मदद कर दो, उसके बाद फिर दुआ करो। आकर के बैठ के दुआ कर रहे हैं, रब्बी इन्नी लिमा अरसलता इलैया मिन खैरिन फकीर, मेरे रब 7-8 दिन से भूखा हूं, प्यासा हूं,
कपड़े गंदे हो चुके हैं, हालत मेरी बड़ी सस्ता है, जो भी खैर तू मेरी तरफ नाज़िल फरमा मैं उसका फकीर हूं। कौन कह रहे हैं? अंबियाए बनू इसराइल का सबसे मुअज़्ज़ज़ नबी, वो नबी, वो ताकत, वो पावरफुल नबी कि अगर लाठी फेंक दे तो अस्था बन जाए, लाठी को समंदर पर मार दे तो समंदर दरिया रास्ता देने पर मजबूर हो जाए। इतना पावरफुल नबी कह रहा है अल्लाह, जो भी खैर जो भी भलाई मेरी तरफ नाज़िल फरमाए मैं उसका फकीर हूं, मैं उसका मोहताज हूं, मैं बेबस और लाचार हूं। फकीर बन जाओ अल्लाह के सामने, अपनी बेबसी लाचारी आजिज़ी का मुजाहरा करो अल्लाह के सामने, फिर देखो अल्लाह कैसे दुआएं सुनता है, अल्लाह दुआएं कैसे कबूल करता है। लेकिन यही नहीं हो रहा है, आर्टिफिशियल दुआएं मांगेंगे, रटी रटाई दुआएं मांगेंगे, ये दुआएं चल रही है आजकल, इस वजह से दुआओं में तासीर नहीं है। जब आदमी फकीर बन जाता है उसके जबान में गड़गड़ाहट आ जाती है, उसका बदन के अंदर लरसा पैदा हो जाता है, आवाज जबान से निकलती रही है वो दुआएं होती है। ये तो राग से तरन्नुम से और गा गा करके दुआएं मांगी जा रही, ऐसी दुआएं नहीं होती हैं, दुआएं दिल से निकलती हैं, दिल फकीर बन जाता है। किसी फकीर कोई मांगता है सवाली मुसीबत का मारा, देखो उसकी जबान से अल्फाज कैसे निकलते हैं, उसके जबान के अंदर, उसकी आवाज के अंदर रिक्कत होती है, उसके दिल के अंदर रिक्कत होती है, उसकी हालत जो जाहिरी होती है उसके अंदर रिक्कत होती है। लिहाजा जबान के एतबार से फकीर बन जाओ, दिल के फकीर बन जाओ, और जो हालत है, जो हुलिया है, उससे भी फकीर बन जाओ, फिर अल्लाह तबार को ताला दुआएं सुनता है। रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैर फकीर, मेरे रब जो भी खैर तू मेरी तरफ नाजिल फरमा मैं उसका फकीर हूं। बताइए, इतना मुअज़्ज़ज़ नबी फकीर बन रहा अल्लाह के सामने, और हमको फकीर बनते हुए शर्म आती, तो फकीर बन जाओ। दुआ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मा मिन मुस्लिमिन यदउ बिदावतिन, कोई भी बंदा, कोई भी मुसलमान जो भी दुआ करता है तो अल्लाह तबारक व तआला तीन चीजों में से एक चीज जरूर दे देता है। अगर उसने दुआ के तमाम आदाब को, तमाम शुरूत को सामने रख करके उसका लिहाज करते हुए दुआ किया है तो अल्लाह तीन चीजों में से जरूर कोई ना कोई चीज दे देता है। एक तो ये जो चीज वो मांग रहा है वो चीज अगर मसलहत के मुताबिक होती है, मसलहत मुतकाजी होती है तो अल्लाह दे देता है। अल्लाह मुझे ये खैर दे दे, ये भलाई दे दे, दौलत दे दे, सेहत दे दे, मसलहत मुतकाजी है तो अल्लाह दे देता है, ले जाओ सेहत, ले जाओ दौलत, ले जाओ ये, ले जाओ, अल्लाह दे देता है। लेकिन अगर मसलहत मुतकाजी नहीं है, वो चीज आपके मसलहत के खिलाफ है तो अल्लाह नहीं देता है। उसको ऐसे समझ लीजिए, एक बच्चा है, उसका उसका बाप लेकर के बाहर जा रहा है, बच्चों को बुखार है, बच्चा कह रहा है अब्बू आइसक्रीम खिला दो, आइसक्रीम चाहिए। अब बाप समझता है कि आइसक्रीम तो ठीक है, लेकिन इस वक्त बच्चे की जो कंडीशन है, जो हालत है, बुखार में मुब्तला है, अगर मैं ये आइसक्रीम उसको दिया तो ये उसको और मर्ज में मुब्तला कर देगा, उसका मर्ज, उसकी बीमारी बढ़ जाएगी, मसलहत के खिलाफ। बाप बच्चे के बार बार इसरार करने पर भी वो चीज नहीं देता है क्योंकि मसलहत के खिलाफ है, उसके लिए वो चीज नुकसानदेह है, नहीं देता। ऐसे ही जब हम कोई दुआ करते हैं और वो चीज हमारे लिए, हमारी मसलहत के खिलाफ होता है, अल्लाह नहीं देता है, लेकिन उसको रायगा नहीं करता, उसको स्टोर करता है कयामत के दिन। और हदीस में आता है कि जब कयामत के दिन बंदा उन दुआओं का अंजाम देखेगा तो बंदा दुआ करेगा, ये तमन्ना करेगा, अरे अल्लाह दुनिया में मैंने जो भी दुआएं की थी, काश तूने एक भी दुआ मेरी कबूल ना की होती, सब के सब यहां तू स्टोर कर दिया होता। ये है दुआओं का। आप सोचते हो हमने ये दुआ कर रहे हैं मिल नहीं रही है, ये दुआ कर रहे हैं उसका असर, उसका नतीजा हमको मिल नहीं रहा है। दुआएं कीजिए, मिले ना मिले, अल्लाह क्या चीज हमारे लिए अच्छी है, क्या चीज बुरी है, अल्लाह बेहतर जानता है। लिहाजा दुआओं का एहतमाम कीजिए। मतलूबा चीज मिल गई तो फबिहा व नियमा, बहुत अच्छी बात है, नहीं मिली तो उस पर सब्र कीजिए और उस उम्मीद में रहिए कि अल्लाह कयामत के दिन इसका अज्र और इसका बदला जरूर देगा।
तो दो चीजें हो गई, एक तो दे दी जाती है, एक स्टोर कर दी जाती है अगर मसलहत के खिलाफ है, और तीसरे दुआओं के जरिए अल्लाह तबारक ताला आपके ऊपर जो आफतें, जो मुसीबतें और जो बीमारियां, जो परेशानियां आने वाली होती हैं, अभी आने वाली हैं, आपने दुआ कर दी, अल्लाह ने उस दुआ के जरिए से वो मुसीबतें, वो बीमारियां, वो परेशानियां अल्लाह टाल देता है इन्हीं दुआओं की वजह से। किसी और के ऊपर चले जाती हैं, कहीं और चली जाती हैं वो दुआएं, वो मुसीबतें, परेशानियां। लिहाजा इस फिक्र के साथ, इस ईमान के साथ, इस यकीन के साथ दुआएं करें कि दुआएं हमारी रायगा नहीं होंगी, या तो मिल जाएंगी, या तो कयामत के दिन स्टोर कर दी जाएंगी, या फिर कोई बड़ी मुसीबत, कोई बड़ी आफत जो आने वाली हमारे ऊपर, अल्लाह उसको टाल देगा। ये सोच करके दुआ कीजिए, फिर देखिए दुआओं में कितना लुत्फ आता है, कितनी लज्जत मिलती है आपको दुआओं। लेकिन आज दुआएं हो कहां रही हैं? ना तो दुआ के आदाब पता है, ना शुरू पता है, ना ईमान है, ना यकीन है। सबसे पहले आप अल्लाह तबारक तआला की तारीफ कीजिए कि अल्लाह तू बड़ी शान वाला, बड़ी इज्जत वाला, तू तमाम सिफात कमालिया से मुत्तसिफ है, तमाम अयूब नकाइस से पाक है। अल्लाह तू अहद है, तू समद है, तू रब्बुल आलमीन है, तू रहमान है, तू रहीम है, तू फ़ालुल लिमा युरीद है, तू ज़ुल अर्शिल मजीद है, तू ग़ाफ़िरुल ज़म्ब है, क़ाबिलुत तौबा है। पहले आप अल्लाह की तारीफ कीजिए, फिर उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, और फिर उसके बाद ये दुआ पढ़िए, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन। ये दुआ पढ़िए आप। उसके बाद ये दुआ ऐसी है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, इस दुआ के बाद बंदा जो भी सवाल करता है, अल्लाह तबारक व तआला उस सवाल को रद्द नहीं करता है, दे देता है ला इलाहा इल्ला अंत। अल्लाहुम्मा सल्ली के बाद ये पढ़िए, और उसके बाद फिर अपने गुनाहों का एतराफ कीजिए, अपनी हालत अल्लाह के सामने बयान कीजिए, फकीर बन जाइए अल्लाह के सामने, फिर देखिए दुआएं कैसे कबूल होती, देखिए दुआओं में लुत्फ कैसा आता है, दुआओं के असरात आपके बदन के ऊपर, आपके घर और समाज के ऊपर कैसे असरअंदाज होता है। वक्त ज्यादा हो रहा है, अल्लाह तबारक व तआला हमें इस माह मुबारक में चंद दिन बाकी रह गए, इसको गरीमत समझिए और ज्यादा से ज्यादा दुआओं का एहतमाम कीजिए, अल्लाह से रहमत और मगफरत तलब कीजिए, उससे बख्शिश तलब कीजिए, अल्लाह को खुश करने की कोशिश कर दीजिए कीजिए, अल्लाह को राजी करने की मेहनत और जस्तजू कीजिए। ऐ अल्लाह हम तुझसे दुआ करते हैं कि तू हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे, ऐ अल्लाह हमारे सगाइर को भी माफ़ फरमा दे, हमारे कबाइर को भी माफ़ फरमा दे, छोटे बड़े जितने सारे गुनाह हैं ऐ अल्लाह तू माफ़ फरमा दे, ऐ अल्लाह हम सर से पैर तक गुनाहों में डूबे हुए हैं, ऐ रहम करने वाले मौला तू हमारी हालतों के ऊपर रहम फरमा, हमारे ऊपर रहम फरमा, ऐ अल्लाह तू हमारे गुनाहों की तरफ मत देख, ऐ अल्लाह तू अपनी शान की तरफ देख, ऐ अल्लाह तू अपने रहमत की तरफ देख, तेरी रहमत बहुत भारी है, तेरी रहमत बहुत अजीम है, हमारे गुनाह तेरी रहमत के सामने बहुत छोटे हैं। ऐ अर्श आजम के रब, ऐ आसमानों के मालिक, ऐ जमीनों के मालिक, ऐ कायनात के जर्रे जर्रे की निगरानी करने वाले, ऐ पहाड़ों के रब, ऐ दरियाओं समंदरों के रब, हमारी हालतों को देख, हम तमाम लोग जो तेरे हुक्म पर, जो तेरे नबी के हुक्म पर यहाँ हाजिर हुए हैं, ऐ अल्लाह हम सब रोजेदार हैं, ऐ अल्लाह भूख और प्यास से निडाल हैं, ऐ अल्लाह इनमें रोजेदार भी हैं, ऐ अल्लाह इनमें कयामुल लैल करने वाले भी हैं, ऐ अल्लाह इनमें बूढ़े भी हैं, ऐ अल्लाह इनमें बच्चे भी हैं, ऐ अल्लाह इनमें औरतें भी हैं, ऐ अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ फरमा दे। अल्लाह ये बहुत ही मुबारक महीना है, तू कहता है कि हम इस माह मुबारक के अंदर बहुत सारी गर्दनों को आजाद करते हैं, अल्लाह तू हमारी गर्दनों को, हम तमाम लोगों की गर्दनों को आजाद फरमा दे, अल्लाह जहन्नम से आजादी अता फरमा, अल्लाह जन्नत का मुस्तहिक हम तमाम लोगों को बना। अल्लाह हम तुझसे दुआ करते हैं, अल्लाह तू हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे, अल्लाह हमारे पास कोई ऐसी नेकी नहीं है जो तेरे सामने हम पेश कर सकें, अल्लाह हमारे पास जो भी टूटी फूटी नेकियां हैं उसको तेरे सामने पेश करने से हमको शर्म आती है, अल्लाह हमारी इन टूटी फूटी नेकियों को कबूल फरमा ले, अल्लाह हमारी टूटी फूटी इबादतों को कबूल फरमा ले, अल्लाह हमारे हाल पर रहम फरमा, अल्लाह आज
गर्मी का मौसम है, जमाना है बारिश नहीं हो रही है, हमारे गुनाहों की वजह से चरिंद परिंद जानवर हजरातुल अर्ज परेशान है। अल्लाह तू हमारे गुनाहों की वजह से इन जानवरों को तकलीफ मत दे, अल्लाह तू बारिश बरसा दे। अल्लाहुम्मा अगिथना, अल्लाहुम्मा अगिथना, अल्लाहुम्मा अगिथना गैसम मुगीसम मरियम मुरिया नाफिअन गैर दारिन आजिलन गैर आजिल। اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر وحي بلدة الميت اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وانشر رحمتك اللهم اسقنا اللهم اغثنا اے اللہ تو ہمارے حال پر رحم فرما، اے اللہ تو ہم تجھ سے تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں، اے اللہ ہم تجھ سے تیری مغفرت کا سوال کرتے ہیں، اے اللہ ہم تجھ سے تیری خوشی اور رضا کا سوال کرتے ہیں، تو ہمارے حال کو اوپر رحم فرما، ہمارے گناہوں کو رحم فرما، ہم خطا کار ہیں، ہمیں اپنے گناہوں کا اعتراف ہے، ہم تیری وحدانیت کے نعرے لگاتے ہیں، تیری نبی کی سنت کو ہم اپنے سر آنکھوں پر رکھتے ہیں، اے اللہ تیری وحدانیت تیرے نبی کی سنت کے نتیجے میں تو ہمارے حال پر رحم فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہم کو جنت الفردوس کا مکی بنا۔ اے اللہ جنہوں نے یہ مسجد بنائی ہے، اے اللہ ان میں جو لوگ گزر چکے ہیں، اے اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب عطا فرما، اے اللہ ان میں جو لوگ زندہ ہیں، اے اللہ ان کو ان کی خدمات کر اور جو خدمات کر رہے ہیں اخلاص للہیت کے ساتھ، اللہ ان کی خدمات کو قبول فرما، اللہ ان کو شاد و آباد رکھ، ان کو صحت و عافیت عطا فرما، اور اے اللہ جو تیرے اس گھر کو آباد کیے ہوئے ہیں، جو تیرے اس گھر میں ہر وقت ہمیشہ دام در میں سخنے تعاون کر رہے ہیں، مدد کر رہے ہیں، تیرے گھر کو آباد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اے اللہ تو ان تمام لوگوں کو شاد و آباد رکھ، اے اللہ تو ان کی زندگیوں میں خوشیاں اور خوشادگی اور خوشحالی عطا فرما، اے اللہ ہم تمام لوگوں کو بخش دے، اے اللہ ہم تجھ سے تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں، تجھ سے تیری مغفرت کا سوال کرتے ہیں، اے اللہ ہم بہت خطا کار ہیں، اے اللہ ہم بہت گنہ گار ہیں، اے اللہ تو آج ہم تمام لوگوں کو عام معافی کا اعلان کر دے کہ اے میرے بندو آج میں نے تم سب کو معاف کر دیا ہے۔ اے اللہ یہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، تو معافی دے دے ہم کو، ہم تجھ سے عافیت مانگتے ہیں، رحمت مانگتے ہیں، مغفرت مانگتے ہیں، بخشش مانگتے ہیں۔ اے اللہ جو بھی پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفا عاملہ وہ کاملہ وہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما، اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد عطا فرما، اے اللہ جو جس طرح کی مصیبت اور پریشانی میں مبتلا ہیں، جو قرض دار ہیں، اے اللہ ان کے قرض کو نکالنے کا ادا کرنے کا کوئی راستہ کوئی سبیل پیدا فرما، اے اللہ تمام لوگوں کو خوشحال بنا، خوشادگی والا بنا، تمام لوگوں کی تمام پریشانیوں مصیبتوں کو دور فرما، اے اللہ اللہم انصر الاسلام والمسلمین واذل الشرک والمشرکین ودمر اعداء الدین، اللہم انصر اخواننا المستضعفین فی فلسطین، اللهم ارحمهم موتاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم وحد صيامهم، اللهم عليك باليهود والنصارى والشيوعيين، اللهم انهم قتلوا رجال المسلمين فاقتل رجالهم، اللهم انهم قتلوا نساء المسلمين فرمل نساءهم، اللهم انهم يتموا اطفال المسلمين فيتم اطفالهم، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام یا من تقول لشیء کل فیقون، اے اللہ پورے عالم اسلام میں تو امن سکون راحت عطا فرما، تمام لوگوں کو چین و سکون کی زندگی عطا فرما، اے اللہ ہم تجھ سے خیر اور بھلائی چاہتے ہیں، اے اللہ جب تک تو دنیا میں زندہ رکھ ایمان پر زندہ رکھ، اسلام پر زندہ رکھ، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ اے اللہ تو ہم تمام لوگوں کو ایسے ہی عبادت گزار، ایسے ہی روزے دار، ایسے ہی نیکیاں کرنے والا، ایسے ہی صدقات و خیرات کرنے والا ہمیشہ بنائے رکھ، اے اللہ قدم قدم پر نیکیاں، قدم قدم پر خیر خائیاں کرنے والا بنا، اے اللہ ہم تمام لوگوں کو آپس میں جوڑ دے، اے اللہ ہم تمام لوگوں کے دلوں سے بغض و نفرت کینہ کپٹ سب کچھ نکال کر کے باہر کر دے، اے اللہ ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں، ہمارے رشتوں کو مضبوط کر دے، مسلمانوں کو متحد کر دے، اے اللہ دنیا میں جہاں بھی جو بھی مسلمان جس طرح سے بھی پریشان حال ہے، اے اللہ تمام مسلمانوں کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ ہم تجھ سے صرف خیر کا سوال کرتے ہیں، تجھ سے رحمت کا سوال کرتے ہیں، مغفرت کا سوال کرتے ہیں، ہر طرح کی خیر اور بھلائی کا سوال کرتے ہیں، اے اللہ تو ہمیں اچھی سمجھ اور اچھے عمل کی توفیق عطا فرما۔ اقول لکم ما تسمعون واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔